तो चलिए इस वीडियो में हम जानेंगे कि स्प्लिट एसी की वायरिंग डबल कैपेसिटर के साथ कैसे किया जाता है, क्योंकि स्प्लिट एसी में 90% जो वायरिंग होती है ना डबल कैपेसिटर के साथ आ रही है। समझ रहे हैं ना। तो जितने भी वायरिंग आपने देखा होगा ना, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो वायरिंग होती है हमारा डबल कैपेसिटर के साथ होती है, क्योंकि इसमें 2 की पावर एक ही में होती है। जो कंडेंसर फैन होता है ना, इसके लिए क्या किया जाता है कि कोई कैपेसिटर अलग से नहीं होता है, और इस कंप्रेसर का कैपेसिटर और इस कंडेंसर का कैपेसिटर दोनों को एक ही में क्या कर दिया जाता है, भर दिया जाता है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, डबल कैपेसिटर कहते हैं। समझ रहे ना, क्या कहते हैं, डबल कैपेसिटर। और स्प्लिट एसी के अंदर जो हमारा होता है ना, जो 90% होता है डबल कैपेसिटर के साथ वायरिंग पाई जाती है। ठीक है, तो ये वायरिंग बेहद ही आपके लिए क्या होगा, इंपॉर्टेंट होगा। अगर इस वायरिंग को समझ लिया तो समझिए कि आप स्प्लिट की वायरिंग, जो स्प्लिट एसी होती है ना, उसकी वायरिंग आपके लिए कुछ भी नहीं होगी। बड़ी आसानी से आप क्या है वायरिंग कर सकते हैं। समझ रहे ना। तो देखिए हमारा स्प्लिट एसी का हमारा क्या है, आउटडोर है और हमारा इंडोर है। समझ रहे ना। तो इंडोर के अंदर देखेंगे तो यहां से जो हमारी पिछली जो वीडियो हमने बनाया है ना, 2 वायरिंग की वीडियो बनाई, एक पीएससी वायरिंग, दूसरा सीएसआर वायरिंग, वोल्टेज रिले के साथ और डायरेक्ट कैपेसिटर के साथ, उनको आप ध्यान से देख लेंगे तो इनके बारे में समझ जाएंगे। क्योंकि आपको पता है कि हमारा इंडोर होता है और इंडोर के अंदर जो पीसीबी लगती है, पीसीबी में फंक्शन, जो भी फंक्शन होते हैं सब जैक पे होते हैं। इंडोर के अंदर सब कुछ क्या होता है, थिम्बल टू थिम्बल होता है, ज्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं होती है। और सबसे अच्छी बात होती है ना कि दूसरे का थिम्बल दूसरे में लगने वाला नहीं है। ठीक है, तो इंडोर में आप देखेंगे तो एक हमारा रूम सेंसर होता है, दूसरा हमारा कॉइल सेंसर होता है, और स्विंग मोटर होता है जो कि फ्लैप को घुमाता है। समझ रहे हैं ना। इस स्विंग मोटर का कार्य होता है आगे एसी के आगे जो फ्लैप लगा होता है ना, उसको क्या करना, घुमाना, जिससे हवा का डायरेक्शन क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। ठीक है, और जो कॉइल सेंसर होता है ना, कॉइल सेंसर जो ऑपरेटर की जो पाइप होती है उसके अंदर ही क्या होता है, एल लगा होता है। ठीक है, इसके बाद यहां पर देखेंगे रूम सेंसर होता है, रूम सेंसर जो कि ऑपरेटर के ठीक सामने लगता है। और इसके बाद हमारा ब्लोअर फैन होता है, ब्लोअर फैन का काम होता है कि अंदर की हवा को खींचकर अंदर ही क्या कर देना, फेंक देना। ठीक है, और डिस्प्ले हमें बताता है कि आपका कौन सा फंक्शन चल रहा है। समझ रहे ना। और यहां पर इसके अंदर पीसीबी में हमारा ट्रांसफार्मर लगता है, ट्रांसफार्मर का काम होता है एसी से क्या बनाना, डीसी बनाना। तो इसके अंदर जिन पार्टों को डीसी की आवश्यकता होती है, जैसे स्विंग मोटर आज के डेट में सबसे ज्यादा क्या लग रहे हैं, डीसी लग रहे हैं, तो यहां से कन्वर्ट करके स्विंग मोटर को क्या करेगा, डीसी सप्लाई देगा। दो सेंसर हैं, इनको डीसी सप्लाई देगा, और यहां पर जो डिस्प्ले लगा है इसको क्या करेगा, डीसी सप्लाई देगा। ठीक है, तो इन्हीं के लिए ट्रांसफार्मर का इसके अंदर क्या किया जाता है, पीसीबी के अंदर प्रयोग किया जाता है। तो इस सब जो हमारे होते हैं ना जैक पे होते हैं, और दूसरे का जैक दूसरे में क्या करता है, नहीं लगता है। और इसके अंदर जो रिले होता है ना, सबसे इंपॉर्टेंट काम करता है। रिले समझिए कि एक प्रकार का क्या है, ऑटोमेटिक स्विच है, एक प्रकार का क्या, ऑटोमेटिक स्विच है, जो कि सप्लाई को 1-2 मिनट होल्ड करके रखता है, इसके बाद आउटडोर के लिए हमें क्या करता है, भेज देता है। समझ रहे ना। तो इंडोर के अंदर यही होता है, और सब कुछ जिसका जो पॉइंट होता है ना वहां पर लिखा होता है। ठीक है, सब कुछ क्या होता है, लिखा होता है। जैक टू जैक होता है, और दूसरे का जैक दूसरे में नहीं लगता है। तो यहां पर देख रहे हैं जैक टू जैक हम क्या करेंगे, लगा देंगे। अब इसमें 2 ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं कि न्यूट्रल हमें कहां देना और फेस कहां देना है। तो पीसीबी पे न्यूट्रल भी लिखा होता है, और पीसीबी पे रिले होता है, रिले पे 2 पॉइंट होके, एक पे एल लिखा होता है, दूसरे पे सीओएमपी लिखा होता है। तो एल पे मेन फेस को दे देना है, और सीओएमपी यानी कंप्रेसर को हमें क्या कर देना, आउट कर देना होगा। समझ रहे हैं ना। और इसके अंदर देख रहे हैं आउटडोर के अंदर आपका एक कंडेंसर फैन होगा, कंप्रेसर होगा, और यहां पर हमारा डबल कैपेसिटर होगा। समझ रहे हैं, डबल कैपेसिटर, जो कि हम कह रहे हैं कि हमारी जो वायरिंग होती है ना, 90% एसीओ में सबसे ज्यादा यही वायरिंग का इस्तेमाल किया जाता है, डबल कैपेसिटर के साथ। और यहां पर आउटडोर का जंक्शन होता है और इंडोर का जंक्शन होता है। ठीक है, तो हमें क्या करना होगा, ये जो मेन लीड होती है ना, समझिए ना, आउटडोर इंडोर की जो मेन लीड होती है, इसके अंदर से जो हमारा न्यूट्रल आता है, तो पीसीबी पर न्यूट्रल वाले पॉइंट पे हमें क्या करना है, न्यूट्रल को कनेक्ट कर देना है जंक्शन पे, और वहां से हम लेकर आएंगे, और पीसीबी पे जहां एन लिखा होगा सीधे सीधे हमें वहां पर क्या कर देना होगा, जोड़ देना होगा। देख रहे हैं ना। अब इनडोर के अंदर न्यूट्रल का काम खत्म, अब कहीं पर न्यूट्रल नहीं देना है, और इसी जगह से जहां से हम न्यूट्रल को इन करवाते हैं मेन लीड से, उसी पॉइंट से आउट करके हमें क्या कर देना होगा, आउटडोर के लिए न्यूट्रल को ऐसे कनेक्ट कर देना होता है, क्योंकि डायरेक्ट ही होता है। अगर यहां पॉइंट नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, इसी जगह से डायरेक्ट ही घुमा सकते हैं, क्योंकि न्यूट्रल आपको पता है कि क्या होता है, कॉमन होता है। ठीक है, अब यहां से जो हमारा फेस निकलता है मेन लीड का, तो डायरेक्ट हमारा कहां आता है, जंक्शन के पी वाले पॉइंट में, और पी वाले से सीधे हमारा चलाता है रिले के एल वाले पॉइंट में। जहां पर रिले का एल वाला पॉइंट होता है
जहां पर हम फेस को क्या करते हैं, इन करवाते हैं, ठीक है। और फिर हमारा रिले का, अब इसमें देख रहे हैं कि पीसीबी के अंदर न्यूट्रल और फेस दोनों क्या है, आ चुके हैं। यहां पर आप न्यूट्रल आ चुका है, यहां पर हमारा फेस आ चुका है। और इनडोर के अंदर जिनको जिनको न्यूट्रल की आवश्यकता होगी, अंदर अंदर पीसीबी के माध्यम से सबको क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। बस इनडोर के अंदर इतना ही वायरिंग होता है, ठीक है। इसके बाद यहां से आउटडोर के लिए हमारा 3 तार जाता है। देखिए अगर यहां पर आप देखेंगे तो एक जो इंडोर का जो न्यूट्रल वाला तार होगा उसको जंक्शन में ला करके ई वाले पॉइंट में जोड़ देना है, और वहां से सीधे हमारा पीसीबी में आकर क्या होता है, कनेक्ट हो जाता है। कि इनमें अगर कहीं पर भी बॉडी अर्थ आता है तो ये तुरंत क्या कर देगा, उसको ग्राउंड करवा देता है, समझ रहे हैं ना। अब हमारा क्या होगा आउटडोर के लिए, अब आउटडोर के लिए हमारे 3 तार जाते हैं। कितने तार जाएंगे, 3 तार जाएंगे। एक तो रिले से हमारा क्या होगा, आउट होगा, समझ रहे हैं ना। रिले से यानी रिले से जो जहां पर COMP लिखा होगा, मतलब कंप्रेसर आउट लिखा होगा, उसको ले जाकर के हमें क्या करना होगा कि जंक्शन पे आउट वाले पॉइंट पे, यानी वहां पर लिखा होगा फेस आउट, ले जाकर के हमें क्या करेंगे, इन कर देंगे, ठीक है। अब यहां से हमारा फेस आउट होता है तो डायरेक्ट हमारा कहां चला जाता है, आउटडोर के कहां, पी वाले पॉइंट में जहां जंक्शन होगा ले जाकर के जोड़ देंगे, ठीक है। इसके बाद यहां से हमारा इनडोर से न्यूट्रल तो डायरेक्ट ही जाएगा, और आउटडोर में एन वाले पॉइंट में ले जाकर के हमें क्या करना है, जोड़ देना है न्यूट्रल वाले जंक्शन में, ठीक है। अब अर्थ के तार को लेकर जाना है तो यहां से कनेक्ट करिए, यहां से कनेक्ट करिए और सीधे आउटडोर के कहां, ई वाले पॉइंट में लेकर के चले जाइए, ठीक है। अब देखिए इनडोर से जो सप्लाई है ना हमारी कहां जा चुकी है, आउटडोर के अंदर जा चुकी है। आउटडोर के जंक्शन में हमारा फेस, न्यूट्रल और अर्थ तीनों आ चुके हैं। अब हमें क्या करना होगा, यहां से ध्यान से देखिएगा, जो डबल कैपेसिटर होना था, डबल कैपेसिटर पे हमेशा 3 पॉइंट आपको मिलेंगे। कितने पॉइंट मिलेंगे, 3 पॉइंट मिलेंगे। इन तीनों पॉइंटों में से एक पे लिखा होगा सी मतलब होता है कॉमन होता है, समझ रहे ना। सी मतलब क्या होता है, कॉमन होता है, और एफ मतलब होता है फैन के लिए होता है। तो जो कंडेंसर फैन होता है ना तो उसकी सप्लाई यहां से जाती है, और जो एच होता है वो हाई के लिए होता है। तो हाई किसके लिए होगा, कंप्रेसर के लिए होगा, समझ रहे ना। तो कोई भी आप कैपेसिटर लेंगे ना तो यहां पर लिखा होगा सी मतलब कॉमन का तार हो गया, एफ मतलब फैन की सप्लाई हो गई, समझ रहे ना। एफ मतलब किसकी हो गई, फैन की सप्लाई हो गई। और एच मतलब हॉर्न लिखा होता है, हॉर्न का मतलब होगा हाई पावर, जो कि किसकी होगी, ये हमारे कंप्रेसर की होगी, समझ रहे ना। तो यही अगर आपने समझ लिया कि कौन सा तार, तो इसका जो एफ वाला पॉइंट होगा ना उसको ले जाकर के कंडेंसर के एस वाले यानी स्टार्टिंग वाले तार में हमें जोड़ देना होगा। कंडेंसर फैन का जो स्टार्टिंग वाला तार होगा ना तो कैपेसिटर के एफ वाले पॉइंट को ले जाकर के हमें क्या करना है, जोड़ देना है। और इसमें आप देखेंगे कि जो कंप्रेसर का स्टार्टिंग वाला पॉइंट होगा उसको कैपेसिटर के एच वाले पॉइंट में हमें क्या करना है, जोड़ देना है, ठीक है। तो सिंपल सा होगा, ध्यान से देखिए। अब इसमें देख रहे हैं कि सी वाला हमारा किसका होता है, कॉमन का होता है। कॉमन मतलब दोनों के लिए सप्लाई देगा, कंप्रेसर को भी सप्लाई देगा और हमारा कंडेंसर फैन को भी सप्लाई देगा, ठीक है। तो इसके लिए जो हमारा फेस यहां से आएगा ना, ध्यान से, जो हमारा फेस यहां से आएगा, फेस को डायरेक्ट हम क्या करेंगे, जो कैपेसिटर के सी वाले पॉइंट में इन करवा देना है। कहां जोड़ देंगे, कैपेसिटर के सी वाले पॉइंट में इन करवा देंगे। और जहां पर कैपेसिटर के जिस पॉइंट में हमारा फेस इन होगा उसी जगह से हमारा कंप्रेसर के रनिंग वाले पॉइंट में फेस को हमें क्या करना है, दे देना है। ध्यान से समझिएगा। अब यहां से कंप्रेसर को क्या मिल गया, रनिंग वाले पॉइंट में फेस मिल गया, ठीक है। और इसी पॉइंट से हमारा जो होगा ले जा करके आपका जो कंडेंसर फैन होगा उसके रनिंग वाले पॉइंट में हमें इस प्रकार से जोड़ देना है, ठीक है। अब यहां से आप देख रहे हैं कि फेस सबसे पहले हमारा कहां आया, कैपेसिटर के पॉइंट में आया, सी वाले पॉइंट में, और उसी जगह से हमारा आउट होकर के कंप्रेसर के रनिंग वाले पॉइंट में चला गया, और इसी जगह से हमारा आउट होकर के कंडेंसर के रनिंग वाले पॉइंट में क्या हो गया, चला गया, ठीक है। अब इसमें देख रहे हैं 2 पॉइंट खाली हैं, एक एफ का पॉइंट खाली है और दूसरा एन का पॉइंट खाली है। तो एफ की जो पावर निकलेगी ना, एक तार हमारा किसका है, कैपेसिटर का एक तार एफ में बचा है और कैपेसिटर का एक तार हमारा एस में बचा है। तो एफ वाला जो तार होगा हम कंडेंसर फैन के स्टार्टिंग वाले पॉइंट में ले जाकर के जोड़ देना है, ठीक है। अब यहां से जो कंडेंसर फैन का स्टार्टिंग वाला तार होगा ले जाकर के हमें क्या करना होगा, देखिए हमने इस प्रकार से जोड़ दिया। अब इस तार के और इस तार के माध्यम से यहां से देखें कैपेसिटर का भी एक तार जुड़ गया और ऐसे कैपेसिटर का दूसरा तार जुड़ गया, और इसी के माध्यम से हमारा इसको क्या मिल गया, फेस भी क्या है, मिल चुका है, ठीक है। अब यहां पर देखिए कि इसमें कैपेसिटर के 2 तार जुड़ गए और इसमें भी कैपेसिटर के देख रहे हैं कि एक तार हमारा क्या है, जुड़ा हुआ है। फेस रनिंग वाले में पहुंच गया और यहां से कंडेंसर को भी फेस क्या हो चुका है, पहुंच चुका है। अब यहां से जो एच वाला पॉइंट होगा ना, हाई वाला जो पॉइंट होगा, इसको हमें किसको दे देना होगा,
कंप्रेसर का जो स्टार्टिंग वाला पॉइंट होगा उसको हमें क्या कर देंगे, इस प्रकार से ले जाकर के जोड़ देना होगा। ठीक है, तो यहां से आप देख रहे हैं कि यहां से दो तार कैपेसिटर से, देखिए दो तार निकल रहे हैं, एक तो यहां से फेस का निकल रही है, इसको हम हटा दिया जाए, इस प्रकार से हम इसको अभी फेस को हटा दें तो देखिए कि यहां से जो ये तार जा रहा है ना, ये तार जो जा रहा है, एक तो कैपेसिटर का एक तार हो गया और एक कौन सा एच वाला दूसरा कैपेसिटर का तार हो गया, तो एक रनिंग पे लग गया, दूसरा स्टार्टिंग पे, कंप्रेसर के एक रनिंग पे लग गया, एक स्टार्टिंग पे लग गया। अब यहां से देख रहे हैं दो तार निकल रहा है, एक वही कैपेसिटर का एक तार और दूसरा हमारा कैपेसिटर का दूसरा तार। ठीक है, तो इससे जो पावर निकल रही है ना, एफ वाले से लगभग 6 एमएफडी की पावर निकलती है और एच वाले से लगभग समझिए कि 55 एमएफडी की पावर निकलती है। तो दो तो ई तार जुड़ गए कैपेसिटर के और दो ई तार जुड़ गए। अब हमें क्या करना होगा, जो फेस होगा, जो क्या होगा, फेस जो आ ही रहा था उसको हमें ले जाकर के सीधे कॉमन वाले में जोड़ देना है, क्योंकि आपको पता है कि हमेशा जो कैपेसिटर लगाए जाते हैं तो कैपेसिटर का जो रनिंग तार होता है उसी पे हम क्या करते हैं, फेस को देते हैं। ठीक है, इसमें देख रहे हैं कि कैपेसिटर हमारा क्या है, जुड़ चुका है। ठीक है, अब इनको क्या चाहिए, न्यूट्रल चाहिए, तो यहां से न्यूट्रल वाला जंक्शन से लेकर आएंगे, कॉमन में दे देंगे और यहां से न्यूट्रल उठा करके सीधे हमें कहां दे देना होगा, कंडेंसर के कॉमन वाले में जोड़ देंगे। ठीक है, अब यहां से देख रहे हैं कि इनको न्यूट्रल और फेस क्या है, मिल चुका है, अर्थ के वायर को लेकर आएंगे, इसके बॉडी में अटैच करवा देंगे और यहां से सीधे लेकर आएंगे और कंप्रेसर के बॉडी में हमें क्या कर देना होगा, कहीं पर अटैच कर देना होगा। ठीक है, तो ध्यान से आप देखिए कि इसमें हमने डबल कैपेसिटर को क्या कर दिया है, जोड़ दिया है। बहुत ही आसान वायरिंग होती है। डबल कैपेसिटर के साथ अगर आप करना चाहते हैं स्प्लिट एसी की वायरिंग तो इसमें बहुत ज्यादा दिक्कत होने वाली नहीं है। और स्प्लिट एसी के अंदर जो सबसे ज्यादा वायरिंग प्रयोग की जाती है इसी कैपेसिटर के साथ किया जाता है। बस हमें पता होना चाहिए कि सी कहां जाएगा, एफ कहां जाएगा और एच कहां जाएगा। ठीक है, तो सी मतलब कॉमन, इसका भी रनिंग वाला तार सी पे जुड़ेगा, इसका भी क्या होगा, रनिंग वाला तार हमारा किसका जुड़ेगा, सी पे जुड़ेगा। यानी कंप्रेसर का और कंडेंसर फैन के दोनों को रनिंग वाले तार को लाकर के सी पे जोड़ देना है और मेन फेस लाकर के हम क्या करेंगे, सी वाले पॉइंट पे जोड़ देंगे, यानी कॉमन वाले पॉइंट पे जोड़ देंगे। और जो एफ जो लिखा होगा ना कैपेसिटर पर, जो एफ लिखा होगा, एफ वाले तार को हम सीधे लेकर जाएंगे और कंडेंसर फैन के इस स्टार्टिंग वाले पॉइंट में हमें जोड़ देना है। और जो एच वाला तार होगा इसको लेकर जाएंगे और कंप्रेसर के स्टार्टिंग वाले पॉइंट में हमें जोड़ देना होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से बड़ी आसानी से आप क्या कर सकते हैं कि डबल कैपेसिटर के साथ स्प्लिट एसी की वायरिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल और सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।